नदी के किनारे एक बूढ़ा मगरमच्छ रहता था। सब जानवर उससे डरते थे, लेकिन कोई नहीं जानता था कि वो कभी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता था। एक दिन अचानक तेज बाढ़ आ गई और जंगल के कई जानवर पानी में फंस गए। तभी वही बूढ़ा मगरमच्छ आगे आया और अपनी पीठ पर सबको बैठाकर सुरक्षित जगह तक ले गया। जब बाढ़ उतर गई, तब जानवरों को समझ आया कि ताकत का मतलब हमेशा डर या नुकसान नहीं होता। कभी-कभी वही ताकत दूसरों की जिंदगी भी बचा लेती है।